अभी का टाइम पे दो ही 4G कॉलिंग स्मार्ट वॉच लॉन्च हुआ है, एक बोट की तरफ से, एक नॉइस की तरफ से। तो ये लूनर जब से लॉन्च हुआ है, लोगों के बीच बहुत सारे कंफ्यूजन है कि नॉइस वॉइस को लेना अच्छा होगा या बोट लूनर को लेना अच्छा होगा, क्योंकि ये दोनों ही वॉच जो है दोनों सिमिलर है और सिमिलर प्राइस में लॉन्च हुआ है, इसीलिए लोगों के बीच बहुत सारे कंफ्यूजन है। तो ये दोनों वॉच के ऊपर आपको कंपेयर वीडियो चाहिए तो जल्दी से कमेंट करके बताइए, मैं आपके लिए वो जरूर वीडियो लेकर आऊंगा। और सब्सक्राइब करके रखना क्योंकि आपको नोटिफिकेशन मिस ना हो गाइस। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो गाइस।